हेलो चिल्ड्रन, गुड मॉर्निंग। इट इज़ कॉन्सेप्ट सर्कल टाइम। अभी कॉन्सेप्ट सर्कल का टाइम है। नाउ चिल्ड्रन, वी विल डू न्यू एक्टिविटी। आज हम एक नई एक्टिविटी करने वाले हैं। द एक्टिविटी नेम इज मेकिंग डिफरेंट साउंड ऑफ बॉक्सेस, बॉटल और बॉक्स। नाउ लेट्स स्टार्ट द एक्टिविटी। अभी हम एक्टिविटी स्टार्ट करते हैं। बच्चों, अभी मैंने एक्टिविटी के लिए बिग बॉक्स लिया है, स्मॉल बॉक्स, बिग स्टोन, स्मॉल स्टोन, मार्बल पेपर, फेविकोल, और आपके पास बॉक्स नहीं रहेगा तो आप बॉटल भी ले सकते हैं। नाउ चिल्ड्रन, आई विल पुट द स्टोन, स्मॉल स्टोन इन द स्मॉल बॉक्स। मैं इसमें स्मॉल स्टोन डाल रही हूँ स्मॉल बॉक्स में। नाउ चिल्ड्रन, आई विल पुट द बिग स्टोन इन द बिग बॉक्स। मैं इसके अंदर बिग स्टोन डाल रही हूँ बिग बॉक्स के। आई डेकोरेटेड माई म्यूजिकल बॉक्सेस एंड ऑल्सो बॉटल शेकर। चिल्ड्रन, आई प्ले दिस म्यूजिकल बॉक्स। कैन यू रिकॉग्नाइज द साउंड? आप इस आवाज़ को सुन रहे हो? यस, इट इज़ अ सॉफ्ट साउंड। इसका आवाज़ सॉफ्ट है। इज इट लाउड साउंड और सॉफ्ट साउंड? यस, इट इज़ अ लाउड साउंड। इसका आवाज़ बड़ा है। वाइल सिंगिंग सॉन्ग यू कैन यूज दिस म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट। जब भी हम एक्शन सॉन्ग बोलते हैं तभी ये म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको मैं बता रही हूँ इसको कैसे इस्तेमाल करना है। Two little birds sitting on a wall, one named Peter, the other named Paul. Fly away Peter, fly away Paul. Come back Peter, come back Paul. Children, you have to make musical boxes or bottle and send it the video on the WhatsApp group. आपको एक्टिविटी करके WhatsApp ग्रुप पे सेंड करनी है।